Saying of Hippocrates that it is more important to know what sort of disease a person has than to know what sort of disease a person has. It means a certain disease affects the certain bodies which is susceptible for it. Assalamu alaikum, I am Dr. Nisha Naz. Welcome you all in the departmental seminar of the Tahfuzi and Samaji Tib. United Nations of General Assembly has proclaimed 2021 to 2030 as the UN decade of healthy aging. It has four areas of actions. Age-friendly environment, competing ageism, integrated care, and long-term care of elderly. Unani medicine has a huge explanation of geriatric care as Davire Mashayat. Taking into consideration, today Dr. Nusrat Parveen is going to explain on the topic geriatric care and concept of healthy aging. So I would like to invite Dr. Nusrat Parveen come up and enlighten us. Please come up. Assalamu alaikum, everyone. Myself is Dr. Nusrat Parveen. I am from PSM department. Continuing this episode, I am going to talk about geriatric care and concept of healthy aging. Contents. These are contents of my presentation. Introduction, prevalence, gerontology, age classification in Unani medicine. Introduction of senior shahabat, risk factors in elderly aging, etc. Introduction, geriatric taken from Greek word geriatric meaning old age and iraic meaning medicine. It is a branch of medicine concerned with medical care and problems of older people. Now, aging. Now definition of aging. Aging is a universal biological process that leads to progressive and deleterious changes in organism. According to Seneca, old age is an incurable disease. Prevalence in the year 2019, there were an estimated 694 million old persons in the world. जिसमें से 540 million people जो है वो developing countries में रहते हैं. अगर developed countries की बात की जाए तो Italy and Japan have the highest proportion of older persons. 2025 में expected किया गया है कि कितनी population होगी elderly people की world में, तो 1.2 billion, जिसमें से 840 million जो है वो low income countries में होगी. अगर इंडिया की बात करें हम तो डेवलप्ड कंट्रीज के कंपैरिजन में जो एल्डरली पर्सन की पॉपुलेशन होगी वो ज़्यादा कम होगी. इसका रीज़न ये है कि हमारे यहाँ मतलब जो भी वेस्टर्न कल्चर को अपनाया जाता है लाइफ स्टाइल को, लेकिन उसको हम फॉलो नहीं कर पाते. लैक ऑफ एक्सरसाइज एंड जो भी मेटाबॉलिक सिंड्रोम वगैरह है, डायबिटीज, हाइपरटेंशन, इसकी वजह से एल्डरली एज तक पहुँच भी नहीं पाते. जो हमारा आजकल तो टीनेजर एज में भी डेथ होने लगी है हार्ट अटैक वगैरह से. इसकी वजह से जो है एल्डरली पॉपुलेशन की पीपल की ये जो है परसेंटेज कम होगी हमारे इंडिया में. जेरोंटोलॉजी इज द स्टडी ऑफ द फिजिकल एंड साइकोलॉजिकल चेंजेस व्हिच आर इंसिडेंट टू ओल्ड एज. क्लासिफिकेशन, क्लिनिकल जेरोंटोलॉजी, इट इज रिलेटेड टू द जेरियाट्रिक केयर. सोशल जेरोंटोलॉजी, विच इज रिलेटेड टू द सोशल एटीट्यूड ऑफ द ओल्ड एज. Experimental gerontology, it is related to the research for basic biological changes in elderly people. Classification of age in Unani system of medicine. According to Unani system of medicine, human life is categorized into four stages. The first one is sine namu, जो कि 22 से लेके 30 years की उम्र तक की मुद्दत होती है. इसका मिजाज जो है हार रतब होता है. And second one sine shabab, जिसको वकूफ भी कहते हैं, मतलब ठहराव की उम्र, जिसको 30 से 40 इयर्स की मुद्दत होती है और इसका मिजाज जो हार याबिस होता है. सिन्ने कहूलत, अधेर उम्र, जिसकी मुद्दत 40 से 60 इयर्स होती है और इसका मिजाज बारीद याबिस होता है. सिन्ने शेखूफत, जो कि 60 इयर्स से स्टार्ट होती है और जिंदगी के आखिरी हिस्से तक की होती है, जिसका मिजाज बारीद याबिस होता है. ना जो डिग्री है, हमने कहा कि सिन्ने कहूलत का जो मिजाज है वो भी बारीद याबिस होता है और सिन्ने शेखूखत का भी मिजाज बारीद याबिस होता है. तो इसमें अल्लामा नफीस के अकॉर्डिंग जो है उन्होंने कहा है कि होता तो दोनों का बारीद याबिस है, लेकिन डिग्री जो है वो सिन्ने शेखूखत की ज़्यादा होती है, क्योंकि उसमें जो है रतुबत गरीबा का गालबा हो जाता है, लेकिन सिन्ने कहूलत में हरारत गरीजा कम होना तो शुरू होती है लेकिन गालिब नहीं होती. इसलिए बारीद याबिस जो है उसमें ज़्यादा होगा सिन्ने शेखूखत में, इन कंपेरिजन ऑफ सिन्ने कहूलत.
Introduction of Sinne Shaykhukhat Masaik is the period in which lagging of quantity of Rutubat-e-Ghariziya, मतलब कि Rutubat-e-Ghariziya की जो है वो कमी होने लगेगी, लेकिन वो अभी जो है पूरी तरह से diminish नहीं होगी, लेकिन इतनी नहीं होगी कि Hararat-e-Ghariziya को maintain कर पाए, और उसकी वजह से क्या होगा कि Rutubat-e-Ghariba जो है वो गालिब होना, abnormal metabolic products गालिब होना शुरू हो जाएगी. इस पीरियड में हम नोटिस करते हैं कि कुवत जो है वो भी डिमिनिश्ड होने लगती है, जो कुवत नफसानिया एंड हवानिया और तबिया. रुतुबत गरीजिया एंड हरारत गरीजिया जो है वो भी मार्कली रिड्यूस्ड होने लगती है. पल्स की बात करें तो पल्स जो है बूढ़े लोगों की, एल्डरली एज पीपल की, सगीर होती है, बती होती है, मुतफाबित होती है. और अगर अकॉर्डिंग टू शेख देखें तो उन्होंने कहा है कि रतुबत गलीबा की वजह से जो है, गरीबा की वजह से जो है कभी कभी बूढ़े लोगों की नब्ज जो है वो मुलायम, मतलब मुलयन होती है, सॉरी लयन होती है, सॉफ्ट होती है. दीज फैक्टर्स ऑफ एल्डरली एजिंग प्रोड्यूसिंग बलगम, जो डाइट, ऐसी डाइट जो बलगम को ज़्यादा प्रोड्यूस करती हो वैसी डाइट से हमें अवॉइड होना चाहिए, वो रिस्क फैक्टर में आई है एल्डरली एजिंग के, जैसे कि आइस वाटर हो गया, हरीशा हो गया, तो फरूक व इत्तेसाल, इनएडिक्वेट स्लीप, जेनेटिकल काउज, माल न्यूट्रिशन, इनएडिक्वेट स्लीप एंड हाइपर एक्टिविटीज, एक्सेसिव हमाम, एक्सेसिव क्वाइटस, और जो क्रोनिक डिजीज में है सिलवा दिक, सरतान एंड डायबिटीज़, ओबेसिटी भी आ सकता है, यूज ऑफ स्पाइसी फूड एंड सोर फूड. मैकेनिज्म ऑफ एजिंग इन यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन, रुतुबत गरीजा जो है वो प्ले करता है, इसको मेंटेन, हरारत गरीजा को मेंटेन करने में इम्पोर्टेंट रोल प्ले करता है. अगर क्वांटिटी और क्वालिटी दोनों जो है रतुबत गरीजा की अगर चेंज हो जाएगी तो वो डायरेक्टली अफेक्ट करेगी हरारत गरीजिया की, हरारत गरीजिया को. अली इब्ने अब्बास मजूसी ने एक कोट किया है डेथ के लिए कि डेथ अकर्स होगी जब हरारत गरीजिया में फसाद लाहक हो जाएगा. एक्सेस डिमिनिशिंग ऑफ हरारत गरीजिया अफेक्ट्स इन टू वेज, हरारत गरीजिया में अगर शदीद तरीके से कमी आएगी तो वो दो तरीके से अफेक्ट करेगी. एक तो पहले हुजूम अरबा को चेंज करेगी, जो भी हुजूम अरबा है, चार हुजूम है हमारी बॉडी के लिए, उसको, उसकी वजह से क्या होगा, एबनॉर्मल ह्यूमर्स बनेंगे, फिर मिजाज में चेंज होगा, फिर एजिंग को प्रमोट करेगा वो. और दूसरा है कि पावर्स को डिमिनिश करेगी, जिसकी वजह से इम्प्रॉपर फंक्शन होगा. इम्प्रॉपर फंक्शन की बात करें हम तो जैसे कुवत नफसानिया है, तो जो भी कुवत नफसानिया इतराक और तहरीक का काम करती है उसमें कमी आएगी. और अगर कुवत हैवानिया की बात करें तो अगर हार्ट है तो उसमें कार्डियोमेगैली वगैरह होगा, हार्ट की जो मसल्स है वो कम कॉन्ट्रैक्ट करेगी, कमज़ोर पड़ जाएगी, तो उसकी वजह से बहुत सारे इफेक्ट होंगे, मतलब जो भी वाइटल ऑर्गन है उसमें से इसे सर्कुलेशन नहीं पहुंच पाएगा, तो उसकी वजह से भी कमी होगी, और जो आज़ा है वो मुर्दा टाइप से हो जाएंगे. और कुवत तबिया की बात करें तो हजम पे इफेक्ट आएगा, जिसकी वजह से एजिंग को प्रमोट करें. मॉडर्न मैकेनिज्म की बात करें तो इसमें देखा गया है कि जो सेलुलर लेवल से स्टार्ट होती है एजिंग, इसमें सेलुलर डिफेक्ट्स होता है और टिश्यू डिसफंक्शन होता है. वो कैसे होता है कि एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक फैक्टर होते हैं. एक्सट्रिंसिक फैक्टर में हम लेते हैं जैसे कि आपको स्ट्रेस हो गया, स्मोकिंग हो गया, एक्सेसिव अल्कोहल कंजप्शन हो गया. इंट्रिंसिक फैक्टर में जो हमारी बॉडी का नेचुरल प्रोसेस चलता आ रहा है, क्योंकि सेल भी है तो सेल एग्जॉशन का भी नाम सुना होगा आपने, और बहुत सारी चीज़ें हैं जो डीएनए लेवल पे काम करती है, तो डीएनए में भी बार बार चेंजेस, मिथाइलेशन होता रहता है, लेकिन पॉइंट एक डीएनए पॉइंट म्यूटेशन होता है एक एज के बाद, जिसके बाद जो है वो फिर मतलब कि चेंज नहीं होता, सेल की डेथ हो जाती है. इस तरह से इसका मॉडर्न मैकेनिज्म का एजिंग को वो किया गया है. फिर एंटीऑक्सीडेंट्स का भी, एक एंटीऑक्सीडेंट्स एक एज तक जो है हमारी बॉडी खुद इसको फेरी रेडिकल्स को एक्सक्रीट आउट करती है एंटीऑक्सीडेंट्स के थ्रू, और रिपेयर मैकेनिज्म इसको कहा गया, लेकिन एक एज जब आता है जो वो भी एग्जॉस्ट हो जाता है. तो इन सबको मिलाकर जो है सेलुलर डिफेक्ट्स होता है, टिश्यू डिसफंक्शन होता है, और एजिंग को प्रमोट करते हैं. कोलैबोरेशन देखें रिटार्डेशन का एल्डरली पीपल में अड़वा के साथ, क्योंकि जो अड़वा है वही कुवत की सवारी है. तो इस तरह से अकॉर्डिंग टू कर्शी अगर हम देखें तो उन्होंने कहा है कि जितनी भी कुवत है वो अड़वा उसकी सवारी है, मतलब अड़वा ही उसको मतलब कैरी आउट करती है. तो इसलिए अड़वा का जो टाइप्स होगा वो कुवत के सिमिलर होगा, जैसे कि कुवत तबिया है, हैवानिया है, नफसानिया है. If Ru is diminished, Hararat-e-Ghariziya is diminished, which regulates all functions of the body.
benefits accrue, they can produce innate heat, but in organs, functioning of organs. Wheel of life. व्हील ऑफ लाइफ जो है कुबत नफसानिया, कुबत हैवानिया, कुबत तबिया, इन्हें इसलिए व्हील ऑफ लाइफ कहा गया है कि इन तीनों की शिरकत की वजह से जो है इंसानी जिंदगी का मतलब दारो मदार इसी पे है पूरा। ये तीनों पे शिरकत आला है ये तीनों, और कुबत नफसानिया को और ये कुबत हैवानिया, कुबत तबिया, ये तीनों हरात गरीजिया को मेंटेन करने में मतलब रोल प्ले करते हैं। और हरात गरीजिया इन तीनों को, जैसे कि कुबत नफसानिया है तो इनको तहरीक के लिए कादिर करती है, कुबत हैवानिया है तो इनको आज़ा में नफूस करने के लिए, जैसे कि ब्लड को सर्कुलेट करवाने के लिए हरात गरीजिया ही मतलब इसमें प्ले रोल करती है। कुबत तबिया है तो गिजा को हजम कराने के लिए। कुबत नफसानिया अगर वीक हो जाती है तो वो किस तरह से इफेक्ट करती है, इसमें न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स होंगे जैसे कि निसियान, डिमेंशिया, अल्जाइमर्स डिजीज एंड पार्किंसोनिज्म। निसियान मेनली जो है अल्जाइमर्स डिजीज का ही मेन सिम्टम्स है, इसमें क्या होता है कि नर्व सेल्स जो है वो वीक हो जाती है। और पार्किंसोनिज्म जो है इसमें ट्यूमर्स होते हैं, ये न्यूरोडिजेनरेटिव डिसऑर्डर है ये भी, खास करके ये सब कॉमन डिजीज है एल्डरली एज के लिए। कुबत हैवानिया वीक होती है तो सर्कुलेशन ऑफ ब्लड अल्टर्ड होंगे, फ्री रेडिकल्स जो है सर्कुलेशन से रिमूव नहीं हो पाएंगे, मैंने बताया ये मैकेनिज्म ऑफ एजिंग में, मॉडर्न मैकेनिज्म ऑफ एजिंग में। इफेक्ट्स हरात गरीजिया इफेक्ट्स होंगी और कार्डियोवैस्कुलर डिजीज जो है वो होंगे। कुबत तबिया वीक होगी तो अल्टर्स करेंगे ह्यूमर्स जो हमारे इफेक्ट इनेट हीट एंड फ्लूड। अच्छा, जो रुतुबत गरीजिया हरारत गरीजिया और रुतुबत गरीजिया है उसको इफेक्ट करेंगे। एसोसिएटेड विथ हजूम अरवा अखलात और इंटेम्परामेंट, इंटेम्परामेंट होगा, सुय मिजाज होगा, फिर एजेइंग होगी। डिजीज ऑफ एल्डरली की बात करें तो अकॉर्डिंग टू बकरात उन्होंने कहा है कि जो बूढ़े लोग होते हैं उनमें खास करके मुजमिन अमराज ज़्यादा होते हैं जवानों के कंपेरिजन में, क्योंकि उसमें बारिद और गलीज अखलात ज़्यादा होती है। कॉमन डिजीज जो है इनके अकॉर्डिंग जो है बूढ़े लोगों में वो तकदीरुल बॉल होती है, फालिज, लकबा, आईशॉट कमज़ोर हो जाता है, नुजुल मा, कटरैक्ट, दर्द गुर्दा, कफ, और हमेशा नाक और आँख से रुतुबत बहती रहती है। कॉमन डिजीज जो एल्डरली पीपल की वो है न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर्स, जिसमें पैरालिसिस, स्ट्रोक, डेमेंसिया, अल्जाइमर्स डिजीज, पार्किंसोनिज्म, इंसोम्निया, डिलेरियम। आई डिजीज की बात करें तो वीकनेस ऑफ आई साइट, कैटरैक्ट, ग्लूकोमा, ट्रैकोमा एंड डायबिटिक रेटिनोपैथी। हेयर डिसऑर्डर्स में हेयरिंग लॉस ज्यादा होता है। रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर में एस्मा एंड सीओपीडी। कार्डियोवास्कुलर डिसऑर्डर्स में एथेरोस्क्लेरोसिस, आर्टेरियोस्क्लेरोसिस एंड हार्ट फेलियर। जीआईटी डिसऑर्डर्स की बात करें तो लूज मोशन, कॉन्स्टिपेशन, इंडाइजेशन, फ्लैटुलेंस एंड आईबीएस भी होता है, इरिटेबल बॉबल सिंड्रोम भी होता है। यूरोजेनाइटल डिसऑर्डर में है आपको बेनाइन प्रोस्टेट हाइपरट्रॉफी, प्रोस्टेट कार्सिनोमा, डिसयूरिया, नक्चोरिया, इनकॉन्टिनेंस। इन फीमेल में प्रोलैप्स के केसेस ज़्यादा आते हैं और फिर कैंसर ऑफ ओवेरियन कैंसर एंड यूट्रस कैंसर के भी ज़्यादा केसेस होते हैं एल्डरली एज में आफ्टर मेनोपॉज, वैजिनाइटिस, सेक्सुअल प्रॉब्लम। मेंटल चेंजेस में इरेटेबिलिटी, जेलेसी, डिस्पोंडेंसी, इमोशनल डिसऑर्डर, सोशल माल एडजस्टमेंट, डिक्रीजेज हैप्पीनेस, डिप्रेशन। लोकोमोटर डिसऑर्डर में ऑस्टियोपोरोसिस, ऑस्टियोआर्थराइटिस, फाइब्रोसाइटिस, मायोसाइटिस, एक्सीडेंट्स मोर कॉमन होता है एल्डरली पीपल में, क्योंकि बोन्स जो है फ्रेजाइल हो जाती है, डिकाल्सिफिकेशन होता है। फ्रैक्चर जो है नेक ऑफ फीमर का बहुत कॉमन है। परसेंटेज ऑफ एल्डरली रिपोर्टिंग वेरियस एलिमेंट्स, ये एक डाटा है कि 2018 का, जिसमें कि गवर्नमेंट की तरफ से मतलब कि वो दिया गया था कि कितने जो भी गवर्नमेंट हॉस्पिटल है उसमें कितने कॉम्प्लेन आ रहे हैं एल्डरली एज की, कौन सी डिजीज से कितने कॉम्प्लेन आ रहे हैं। तो विजुअल इम्पेयरमेंट्स को लेकर जो कॉम्प्लेन है वो 88% है रिपोर्ट किया गया था। लोकोमोटिव डिसऑर्डर्स को लेकर 40%, न्यूरोलॉजिकल कॉम्प्लेंट्स 18%, कार्डियोवास्कुलर डिजीज 17%, रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर 16.1%, स्किन कंडीशन 13.3%, जीआईटी डिसऑर्डर्स 9.0%, साइकेट्रिक प्रॉब्लम 8.5%, हेयरिंग लॉस 8.2%, जेनाइटो यूरिनरी डिसऑर्डर्स 3.5%। ओवरऑल जो है आई साइट का ज़्यादा है 88%। प्रिवेंटिव हेल्थ केयर इन द एल्डरली, प्राइमरी, सेकेंडरी या टर्सरी प्रिवेंशन के थ्रू हम देखेंगे तो प्राइमरी में हेल्थ हैबिट्स हो गया, स्मोकिंग, अल्कोहल एबूज, ओबेसिटी, न्यूट्रिशन, फिजिकल एक्टिविटी, स्लीप। कोरोनरी हार्ट डिजीज रिस्क फैक्टर्स में वही सब आ जाएंगे, अल्कोहल कंजप्शन, स्ट्रेस, स्मोकिंग वगैरह। इम्यूनाइजेशन, इन्फ्लुएंजा, निमोवैक्स, टेटनस, इंजरी प्रिवेंशन, ऑस्टियोपोरोसिस प्रिवेंशन।
सेकेंडरी में स्क्रीनिंग करेंगे हाइपरटेंशन के लिए, डायबिटीज के लिए जो भी मेटाबॉलिक सिंड्रोम है, प्री ओडोंटल डिजीज, डेंटल कैरीज, सेंसरी इंपेयरमेंट, मेडिकेशन साइड इफेक्ट्स, कोलोरेक्टल कैंसर, ब्रेस्ट कैंसर, सर्वाइकल कैंसर, प्रोस्टेटिक कैंसर, न्यूट्रिशनली इंड्यूस्ड एनीमियाज, डिप्रेशन, स्ट्रेस, यूरिनरी इनकॉन्टिनेंस, ट्यूबरक्लोसिस, सिफिलिस, स्ट्रोक प्रिवेंशन, मायोकार्डियल इन्फार्क्शन प्रिवेंशन, टर्शियरी में रिहैबिलिटेशन, फिजिकल डिफिसिट, कॉग्निटिव डिफिसिट्स, फंक्शनल डिफिसिट्स एंड केयर टेकर सपोर्ट। प्रिवेंटिव मेजर्स इन यूनानी सिस्टम ऑफ मेडिसिन, डूज क्या करना चाहिए हमें हेल्दी एजिंग के लिए और जल्दी मतलब कि आपकी बॉडी जो है एल्डरली एज के लिए प्रिपेयर ना हो उसके लिए, यूज ऑफ जूद हज्म ज़ियादुल कैमुश गज़ा, जब भी हम खाना खाएं तो प्रॉपर मास्टिकेशन के साथ, डेली यूज ऑफ हॉट ऑयल लाइक रोगने आमला जो कि डिलेट करता है एजेइंग को, डेली कंजप्शन ऑफ इथ्रिफल सगीर, मुरब्बा आमला एंड मुरब्बा जंजबील, यूज ऑफ चुकंदर बिथराई, एक्सरसाइज लैक्सेटिव, टेक एडिक्वेट स्लीप एंड रेस्ट। डू नॉट, किन चीज़ों से हमें बचना चाहिए? शार्प एंड सोर टेस्ट फूड आइटम से, ड्रिंकिंग कोल्ड वाटर आफ्टर अर्ली मॉर्निंग, इमिडिएटली आफ्टर क्वार्टर्स, अवॉइड फ्रॉम एक्सेसिव क्वार्टर्स, अवॉइड कोल्ड ड्रिंक जस्ट अर्ली मॉर्निंग, निहार मुंह, अवॉइड यूज ऑफ मीट्स विच इज प्रिपेयर्ड बाय एरोमेटिक स्पाइसेस लाइक कर्न, फल, जबित्री, जायफल, अवॉइड स्ट्रेस एंड हाइपर एक्टिविटीज, अवॉइड एवैक्यूएशन बाय वेनी सेक्शन। जनरल उसूल इलाज जो है एल्डरली पीपल के लिए कि उसे हमेशा डायबिटिक्स यूज कराने चाहिए, इवैक्यूएशन ऑफ फ्लेजम इस्तेफ्राग मतलब बलगम का इस्तेफ्राग जो है वो इंटेस्टाइन और ब्लैडर के थ्रू करवाना चाहिए, अवॉइड फ्रॉम कॉन्स्टिपेशन, कॉन्स्टिपेशन से बचना चाहिए हमेशा एल्डरली पीपल को जो है वो मतलब कि वो ऐसे भी डिप्रेस्ड कंडीशन में रहते हैं तो थोड़ा सा अतर और एरोमा प्रोड्यूसिंग थिंग का इस्तेमाल करने से थोड़ा सा माइंड जो है रिलैक्सेशन में रहेगा, स्लो वॉकिंग का एडवाइस देना चाहिए और सोने के बाद हल्का तेल जो जैसे कि रोगने कद्दू वगैरह से मसाज करना चाहिए। प्रिवेंशन थ्रू इलाज बिल गिजा, अकॉर्डिंग टू इब्न सीना, इन ओल्ड एज देयर इज डोमिनेंसी ऑफ बुरुदत एंड यबूसत, देयरफॉर मुसक्किन एंड मुरत्तिब। इब्न सीना कहते हैं कि एल्डरली पीपल में जो है वो डोमिनेंसी हो जाती है बुरुदत की और यबूसत की, तो हम इसमें इलाज बिल गिजा में इलाज बिल जिद करें मतलब कि मुसक्किन एंड मुरत्तिब डाइट्स का को प्रिफर करें एल्डरली पीपल के लिए। स्मॉल अमाउंट ऑफ फूड एट फ्रिक्वेंट इंटरवल्स फॉर ओल्ड एज, मतलब कि कई टाइम फ्रिक्वेंट इंटरवल्स, कई टाइम थोड़ा थोड़ा फूड जो है उन्हें देते रहे जो कि बेनिफिशियल है ओल्ड एज पीपल के लिए। मिल्क जो है बेनिफिशियल है स्पेशली गोट मिल्क अगर वो डाइजेस्ट कर ले इजिली, तो वेजिटेबल्स एंड फ्रूट्स में है ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स, ग्रैब, सिट्रस फ्रूट्स एंड ग्रीन टी, यूज ऑफ गार्लिक भी जो है बेनिफिशियल होता है एल्डरली एज के लिए। सिकंजवीन जो कि विनेगर एंड हनी का मुरक्कब है वो फेमस डाइट है जिसके वेरियस इफेक्ट्स हैं, काते सफरा, मुसफ़िय दम, काते बलगम, मुदिर बॉल, से इसलिए यूज़ करवाते हैं कि जो पेशेंट एल्डरली पीपल जो हाइपरटेंशन और हाइपरलिपिडेमिक होते हैं उसमें काफ़ी इसका फ़ायदा है। हनी शहद, इट इज़ हॉट इन टेम्परामेंट, इट इज़ बेनिफिशियल फॉर नॉन डायबिटिक एल्डरली पीपल, ये मुसक्किन इफेक्ट रखता है, ये बेनिफिशियल होता है बारिद मिजाज लोगों के लिए, अगर हम में से इसे यूज़ करना चाहें तो 40 ईयर्स के बाद हम लोगों को भी मतलब कि एक स्पून बल्कि वो वो इम्यूनोमोडुलेटर और इम्यूनिटी का इन्हांस इम्यूनिटी भी बढ़ाता है और इम्यूनोमोडुलेटर का काम करता है, इसलिए हमें भी चाहिए कि एक स्पून जो है 40 ईयर्स के बाद इन्होंने मेंशन किया है लेकिन अभी भी ले सकते हैं, हनी का यूज़ करना चाहिए डेली। अंजीर, अंजीर जो है ये हार्ड रतम मिजाज रखते हैं, इसका जो है रिलैक्सेटिव इफेक्ट है, न्यूट्रिशन वैल्यू भी इसकी हाई है और ये प्रोवाइड्स करता है सकूनत हरारत थ्रू द बॉडी। प्रिवेंशन थ्रू इलाज बिल गिजा, इलाज बिल तदाबीर, दल्क मसाज, अकॉर्डिंग टू इब्न सीना मसाज ऑफ ओल्ड पर्सन शुड बी मॉडरेट इन क्वांटिटी एंड क्वालिटी, और उसे ऑर्गन्स पे मसाज करने से बचना चाहिए जो कि कमज़ोर हो और टेंडर हो। गिलानी ने कहा है कि ओल्ड पर्सन में कुछ आजा ऐसे होते हैं जो जिनमें बार बार अफूनत लाहक होती है, उस आजा पे अगर बार बार मसाज किया जाए गर्म तेल से तो उसमें सलावत और कुर्बत आ जाती है जिससे कि फ्रिक्वेंसी जो है इसकी इन्फेक्शन की वो डिक्रीज हो जाती है, और उन्होंने दल के खशन खुरदरे मालिश का वो दिया है कि वो करना चाहिए, वो फायदामंद होती है। मसाज जो है बिना तेल के और तेल के साथ भी कर सकते हैं, खास करके वो रोगने जैतून, रोगने बादाम विच प्रोवाइड तस्कीन टू द बॉडी। रियाजत,
According to Ibn Nafis, no alternative of riyazat present in the tib. In old age, there are majority of free radicals present in the body, which are very harmful to overcome these. Elderly should perform moderate exercise regularly because it produces masakhin effect in them and harmful substance ko excrete out karata hai. Exercise prevents karta various diseases like hypertension, diabetes mellitus, osteoarthritis aur enhance karta hai immunity ko. Hukna. According to Ibn Sina, hukna is beneficial for elderly people, khas karke jo rogne zaitun shiri ka jo ki responsible hota hai evacuation ke liye. Strong purgative se mana kiya gaya hai kyunki budhe logon mein wo bahut zyada jo hai shadid dryness paida karta hai aanton mein. According to Jali Noons, हुकना जो है बहुत ही फायदेमंद है क्योंकि वो क्या करता है जो भी वेस्ट प्रोडक्ट्स हैं उसको पहले की सॉफ्ट बनाता है फिर स्लिपरी मीडिया प्रोवाइड करता है उसको इजली एक्सक्रीट आउट होने के लिए. सम ऑफ द रिकमेंडेड यूनानी ड्रग्स फॉर मोस्ट कॉमन डिजीज ऑफ एल्डरली, मैंने पहले ही बताया कि निसियान, इंसोम्निया, अल्जाइमर्स, ये सब मोस्ट कॉमन डिजीज है ज़ोफ़े दिमाग, जिसके लिए यूनानी जो मरकब है माजून बोलस, माजून वज, माजून फिलासफर, जवारिस जवारिस जालीनूस, माजुने कुंदर, जवारिस जंजबील, इत्रिफल उस्तुखुद्दूस, रोगने मालकंगनी लोकल एप्लीकेशन के लिए, खफकान के लिए खमीरा मरवाड़ी शरबते नीलों पर, फालिजन लकबा के लिए हब्बे अजराकी, हब्बे आयारिज फिक्रा, वीकनेस ऑफ वाइटल ऑर्गन्स के लिए खमीरा आप रेशम हकीम अरशद वाला, वीकनेस ऑफ आई साइड, इसमें बताया गया कि जो बूढ़े लोग होते हैं उन्हें फ्रिक्वेंटली अपने सर में जो है काम करते रहना चाहिए. उससे क्या होता है कि जो बुखारात आई की आंखों की तरफ है वो सर की तरफ जल्द हो जाते हैं जिससे उनकी आई साइट जो है वो बरकरार रहती है. मरकबात अगर यूज करा सकते हैं वो सकूफ बादियान, मुजरब, शरबत गुले, मुंडी, थेसिस और पेपर्स जो रिलेटेड है इसके जैटी केयर के मैंने ये सब देखा है 2021 के मतलब एयर का सीरियल वाइज है. नाउ कम टू प्रोग्राम्स एंड पॉलिसीज जो है गवर्नमेंट की तरफ से एल्डरली पीपल के लिए क्या है. मैनी स्कीम्स डेट द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया हैज पैलेस्ट फॉर एल्डरली पीपल, इसमें रिसेंट इनिशिएटिव है गवर्नमेंट का राष्ट्रीय वायुश्री योजना, इंदिरा गांधी नेशनल ओल्ड एज पेंशन स्कीम, वरिष्ठ पेंशन बीमा योजना, द प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना, वायुश्रेष्ठ सम्मान, नेशनल प्रोग्राम फॉर द हेल्थ केयर ऑफ एल्डरली. पॉलिसी है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, उन्होंने अनाउंस किया था 1999 में, जिसका ऑब्जेक्टिव है प्रमोट करना सोसाइटी फॉर ऑल एज एंड टू एम्पावर एंड इम्प्रूव द क्वालिटी ऑफ लाइफ ऑफ ओल्डर पीपल. प्रिंसिपल एरिया जो है इसका, इसमें फाइनेंशियली सपोर्ट करने का, सिक्योरिटी, हेल्थ केयर, न्यूट्रिशन, शेल्टर, एजुकेशन, प्रोटेक्शन ऑफ लाइफ प्रॉपर्टीज ऑफ ओल्डर सिटीजन्स. In 2007 इंडियन पार्लियामेंट पास किया था एक बिल जिसको नोन एज मेंटेनेंस एंड वेलफेयर एक्ट फॉर सीनियर सिटीजन, वेलफेयर ऑफ पेरेंट्स एंड सीनियर सिटीजन एक्ट. गवर्नमेंट ऑफ इंडिया फॉर्मुलेट किया नेशनल प्रोग्राम फॉर द हेल्थ केयर ऑफ एल्डरली इन 2011, प्रोवाइड इजी एक्सेस टू प्रिवेंटिव, प्रोमोटिव एंड क्यूरेटिव एंड रिहेबिलिटेटिव सर्विस टू द एल्डरली. द एल्डरली ऑल्सो प्रोन टू अबूज इन देयर फैमिलीज, ए स्टडी इन चेन्नई अबाउट 400 कम्युनिटी एल्डरली एज फाउंड द प्रिवेलेंस रेट ऑफ मिसट्रीटमेंट to be 14%, which included verbal abuse, financial abuse, physical abuse and negligence. एक हेल्प इज इंडिया जो है वॉलेंट्री ऑर्गेनाइजेशन है जो वर्क करता है एल्डरली पीपल के लिए, जिसमें जी प्रोग्राम से इसमें फ्री कैटरेक्ट ऑपरेशन, फ्री कैटरेक्ट ऑपरेशन, होम से होम केयर सेंटर्स, एडुकेशन, मोबाइल मेडिकल केयर यूनिट्स, इनकम जनरेशन, सेफ्टी असेसमेंट एट होम. About 57,000 adults जो है above 65 years देखा गया एक study में control prevention sorry disease control and prevention centers जो है 2018 में देखा गया कि उसमें से 57,000 जो elderly people जो है वो unintentional injury के कारण death हो जाती है उनकी, उसमें से 50% गिरने की वजह से. इसके लिए जो है सम कॉमन वेज है प्रिवेंट फॉल को प्रिवेंट करने के लिए, जैसे लाइटिंग, हैंड रेल्स एंड वॉकिंग असिस्टेंट डिवाइस. Some of the check is to prevent hazards at home. फ्लोर की बात करें हम तो फ्लोर को हमेशा हमें क्लीन रखना चाहिए. फर्नीचर पे, फर्नीचर अगर हमारे रूम में है तो उनके रूम में है तो उसे स्पेस में बना के रखना चाहिए और चीज़ें जो स्कैटर्ड फॉर्म में ना हो ताकि वो उससे टकरा के गिर ना जाए. स्टेयर्स पे हैंड रेल्स होने चाहिए उनके पकड़ने के लिए, लाइट होनी चाहिए,
बाथरूम जो है उनके जैसे शावर चेयर वगैरह होनी चाहिए, और जो भी टब वगैरह है उसमें ग्रिप रग्स होने चाहिए उसके ग्रिप के लिए। बेडरूम में भी लैंप वगैरह, नाइट लैंप वगैरह होना चाहिए इस तरह का। थैंक यू डॉक्टर दिलकश एंड डॉक्टर निशा टू बीइंग माय हेल्पिंग हैंड्स। Thank you.